आपको पता है क्या, आज मैं आपको एक ऐसी जानकारी दूंगा वॉशिंग मशीन को लेके, जो कि आप जब वॉशिंग मशीन परचेज करते हैं तब आपको 95% एक ऐसा टॉपिक है जिसको लेके 95% गलत बताया जाता है। आखिर वो कौन सा टॉपिक है, चलिए उसी पे बात करते हैं। तो देखिए, वॉशिंग मशीन का ये जो कैप होता है, ऊपर का टॉप, जो ये स्लोली स्लोली गिर रहा है, इसको सभी लोग जो बोलते हैं हाइड्रोलिक डोर। हमेशा आप जब पूछेंगे कि ये क्या है, तो आपको हमेशा बताया जाएगा कि ये हाइड्रोलिक है, इसीलिए आपको स्लोली स्लोली नीचे आ रहा है। जबकि आपको मैं बता दूं, ये हाइड्रोलिक नहीं होता है, ये होता है स्मार्ट क्लोजिंग डोर। इसको कंपनी कभी भी हाइड्रोलिक नहीं बोलती है। अगर हाइड्रोलिक है तो समझ लीजिए, हाइड्रोलिक उसमें बोला जाता है जब जेसीबी में आप देखते हो प्रेशर नोज, उसको बोला जाता है हाइड्रोलिक। ये होता है स्मार्ट क्लोजिंग डोर।